जिनका बीपी लो रहता है उनके लिए, जिनको सर्दी खांसी जुकाम रहता है उनके लिए बहुत ही सरल और बहुत ही अच्छा अभ्यास है, जिसको हम सूर्य भेदी प्राणायाम कहते हैं। सूर्य जो हमें ऊष्मा एनर्जी देता है, और हमारे शरीर में दो स्वर हैं, सूर्य और चंद्र। सूर्य हमें ऊष्मा या गर्मी उत्पन्न कराते हैं, और चंद्र जो स्वर है वो हमारा शीतलता शांति का प्रतीक है। तो आइए हम करते हैं सूर्य भेदी प्राणायाम। उससे पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि किसको करना चाहिए किसको नहीं करना चाहिए। जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, जिनको हाइपरटेंशन रहता है, उनको ये नहीं करना चाहिए। गर्मी के मौसम में इसका अभ्यास अधिक नहीं करना चाहिए। जो हार्ट पेशेंट रहते हैं उनको भी इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए। इसको हमें कम से कम 3 से 5 बार, और विशेष परिस्थिति में हमें इसको 25 से 30 बार कर सकते हैं। इससे ज़्यादा भी हमें नहीं करना चाहिए, और गर्मियों में कम से कम करना चाहिए। आइए हम किस प्रकार से करते हैं समझते हैं। नीचे हम हाथ को इस तरह से रखेंगे कोमलता के साथ में, और हमारा जो सूर्य स्वर है वो राइट नोस्ट्रल है, यानी पिंगला, इसे हम पिंगला कहते हैं, और इसे हम एड़ा कहते हैं। ये चंद्र स्वर है आपका, ये सूर्य स्वर है। आज हम करेंगे सूर्य स्वर, यानी कि सूर्य भेदी प्राणायाम। जिनका बीपी लो रहता है, आपको हाई वाले तो बहुत मिल जाएंगे, लेकिन लो वाले बहुत कम मिलेंगे। तो लो वालों के लिए आज हम करने जा रहे हैं सूर्य भेदी प्राणायाम। हमें क्या करना है, लेफ्ट नोस्ट्रल को हमें बंद करना है। ये समझना बहुत जरूरी है, बहुत सावधानी के साथ करना है। इसको उल्टा नहीं करना है हमें, उल्टा हो जाएगा तो उसका प्रभाव भी उल्टा होगा। तो हम करने जा रहे हैं सूर्य भेदी प्राणायाम, सूर्य स्वर, यानी इसी से हम श्वास को लेना है, और लेने के बाद में अपने शक्ति सामर्थ्य के अनुसार मूलबंद और चांदबंद लगाना है, यानी कि हमें चिन्ह को लॉक करना है, और जो हमारे नाभि से नीचे जो लैट्रिन बाथरूम के रास्ते होते हैं उनको टाइट करके ऊपर को खींच के रखते हैं, और इसको रोकना होता है जितना हम रोक सकते हैं। और उसके बाद दोनों को हटा करके फिर धीरे से हम श्वास को छोड़ेंगे दूसरे नोस्ट्रल से। इसको जितना भी करेंगे राइट नोस्ट्रल से ही करना है। आइए हम करते हैं सूर्य भेदी प्राणायाम। ऐसे मान लीजिए इधर से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये राइट नोस्ट्रल है, श्वास को लेना है। लेने के बाद में कुछ सेकंड हम इसको रोकेंगे। ये हमारा चालंद्र बंद है, और नीचे हमारा मूल बंद है। दोनों को हमने टाइट करके रखा है, जितना हम रोक सकते हैं इसको। और रोकने के बाद में हम फिर दूसरे नोस्ट्रल से इसको छोड़ देंगे। और जितनी बार इसको हम करेंगे राइट नोस्ट्रल से ही श्वास को लेना है, लेफ्ट से श्वास को छोड़ना। फिर से देखेंगे, अब इधर से करते हैं सीधे हाथ से, राइट हैंड से। ऐसे मान लीजिए श्वास को लिया हमने, रोका, फिर हम छोड़ेंगे दूसरी साइड से। ये हमारा सूर्य भेदी प्राणायाम है। लाभ इसके हम बता ही चुके हैं। सर्दी खांसी जुकाम वालों के लिए बहुत ही अच्छा अभ्यास है। जिनका बीपी लो रहता है उनके लिए बहुत अच्छा है। इसको करने से हमारी शरीर में गर्मी उत्पन्न होती है, एनर्जी ऊष्मा, और इसके साथ साथ जो आलसी होते हैं, जिनको शरीर में आलस रहता है, कुछ करने का मन नहीं करता है, तो उनके शरीर का जो आलस है वो भी दूर होता है।